जहां बरसात ने मौसम को खुशनुमा बनाया तो वहीं दूसरी ओर फिर भरा फरीदाबाद में बरसात का पानी। चिपचिपाती गर्मी में बारिश जहां लोगों को राहत पहुंचाती है, वहीं मुसीबत भी बन जाती है। जगह जगह पानी भर जाता है, आने जाने वाले लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अब आप देख सकते हैं कि आज सुबह से ही शहर में बूंदाबांदी हो रही है, जिससे यहाँ पर कितना पानी भर गया है, किस तरह से व्यक्ति अपना वाहन जल भराव से निकाल रहा है। वहीं बरसात के बंद होते ही 1-2 दिन में जल भराव सूख जाएगा, लेकिन फिर बरसात होने से लोगों को जल भराव का सामना करना पड़ जाता है। पूरी बरसात के मौसम में यही हाल रहा शहर का।